हेलो दोस्तों, आज हम लोग फॉली में पेंटिंग का साउंड करने वाले हैं। तो आइए आपको दिखाते हैं पेंटिंग का साउंड कैसे करते हैं। थोड़ा एक लंबा लेना उसको, बड़े वाले ब्रश से एक। एक और लेते हैं। और छोटे वाले ब्रश का भी एक चाहिए। ठीक। हाँ, ओके। ये फॉली आर्टिस्ट आकिब। अभी एक स्प्रे पेंटिंग का भी लेना है। जाओ राहुल उधर काम स्टार्ट करो। हाँ, राहुल कैसे हो आप? चलो टेक करते हैं। चलो टेक। हाँ, टेक करते। स्टार्ट। इसके बाद स्प्रे मारना। टेक। लंबा लंबा है, सीधा स्ट्रोक। ओके। एक और लेते, थोड़ा लंबा चाहिए। एक और लेते हैं। ओके। एक थोड़ा लंबा है उसमें। ऐसा रखते हैं। टेक करते हैं। टेक टेक। आ जाओ बैठिए इसमें। आकिब, हाँ पहला दो छोटा फिर तीसरा लंबा हाँ एकदम। टेक। हाँ एक सिंगल दे दे, खाली लंबा लंबा। लंबा नीचे तक दे, अलग से उतना कर दे। हाँ टेक। एक ही फ्लो में। ओके, ओके। कट करना पड़ेगा। और अभी क्या है? ओके। तो देखिए, इतना सारा सामान यूज़ करता है, पूरा कचरा हो जाता है फॉली करने में, लेकिन बाद में साउंड इसका अच्छा आता है। सब सारा सामान ऐसे बिखरा हुआ है।